सरकार ने अरे भाई ये हो गया नहीं भाई, कल की बात आप आज मत लाओ उसको, आज की बात करो ना। यहाँ पर मेरी बात तो सुनो भाई, तुम तो समझदार हो। मैंने कल आज वहां जाकर के जितनी प्रकार से हो सकता है वो सब करा है। हम आज अपने पूरे दिन की बात करें, आप बात मान के चलिएगा, सरकार ने हर विषय का मौके पे जाकर के, यहाँ तक कि बड़ा आपको जानकारी होगी कि हमारे अपोजिशन की पार्टी के अध्यक्ष जी घर घर नहीं जा पाए, वो एक जगह बिठा के बात कर रहे हैं। हम तो हर एक के घर घर गए, क्योंकि हमारी संवेदनशीलता हमारे लिए ये